हे व्हाट्स अप गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। बात करेंगे यहाँ पे जो सबसे पहली अपडेट आ रही है वो प्रोजेक्ट 75 अल्फा को लेकर आ रही है। आप सभी लोगों को पता होगा हमारे पास न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स है जिनके नाम है आईएनएस अरिहंत, आईएनएस अरिहत और आईएनएस चक्रा, जो कि हमने लीज पे लिए हुए हैं। और दो जो सबमरीन्स है वो इंडिजिनसली बिल्ड किए गए हैं, यानी कि इंडिया में ही बनाए गए हैं, जिसमें से एक जो सबमरीन है वो कमीशन हो चुकी है और दूसरी जो सबमरीन है वो भी सी ट्रायल्स में है, जो बहुत ही जल्द कमीशन की जा सकती है इसी साल के अंत तक। इसके अलावा यहाँ पे न्यूक्लियर पावर्ड के अटैक सबमरीन यानी कि एसएसएन्स बनाए जाने हैं, जो कि प्रोजेक्ट 75 अल्फा के तहत आएंगे। यहाँ पे 6 सबमरीन्स बनाए जाने हैं। इसके अलावा यहाँ पे S4 स्टार, S4 और S5 और S5 स्टार करके जो सबमरीन्स वो बनाई जा रही हैं। ये S4 क्लास की जो भी सबमरीन्स है या फिर S5 क्लास की सबमरीन्स ये अभी कॉन्फिडेंशियल रखी गई हैं। इसके बारे में ज़्यादा जानकारी पब्लिक डोमेन में अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे बात करेंगे प्रोजेक्ट 75 अल्फा को लेके। आप सभी लोगों को पता होगा कुछ दिनों पहले ही ये सारी चीज़ें निकल के आई थी कि कैबिनेट कमेटी ऑफ सिक्योरिटी की तरफ से इसको बहुत ही जल्द अप्रूवल मिल जाएगा। यहाँ पे नेवी ने भी अपनी फाइल पूरी दे दी थी। यहाँ पे कुछ चीज़ें पता चली हैं कि इंडियन नेवी जो है वहाँ पे 3 सबमरीन्स को अभी लेने वाली है, यानी कि प्रोजेक्ट 75 अल्फा के तहत जो 6 सबमरीन्स लिए जाने थे वहाँ पे इंडियन नेवी इसको 2 पार्ट में डिवाइड कर चुकी है, यानी कि 3-3 सबमरीन्स करके लिए जाएंगे। या फिर यहाँ पे नेवी की तरफ से एक और ऑप्शन हो सकता है 3 सबमरीन्स और एक तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर, क्योंकि जो पर सबमरीन की जो कॉस्ट है वो 15,000 करोड़ के आसपास आने वाली है। और ये जो सबमरीन है ये 6,000 टन से ज़्यादा की डिस्प्लेसमेंट रखने वाली होगी। ये जो सबमरीन्स आप कह सकते हो ये काफ़ी डेडली होने वाली है और साथ ही साथ इंडियन नेवी की जो फायर पावर है उसको कहीं ज़्यादा बढ़ा देंगे। यहाँ पे K4, K5 यहाँ तक कि आने वाली जो भी बैलिस्टिक मिसाइल्स होंगी वो यहाँ पे लगाई जा सकती हैं। उसके अलावा इंडियन नेवी का ये भी अप्रोच हो सकता है कि आने वाली जो भी नई टेक्नोलॉजी है, यानी कि आप सभी लोगों को पता होगा कि नई टेक्नोलॉजीज हर दिन आ रही हैं। हर साल सबमरीन्स आउटडेटेड हो जाती हैं, फिर उनको 10 साल के बाद नया रिपेयरिंग किया जाता है, उसमें अपग्रेडेशन किए जाते हैं। हो सकता है कि 3 साल के बाद, यानी कि अभी जो डेडलाइन दिया गया है 2032 में इसका रोल आउट किया जाएगा सबमरीन्स का, हो सकता है ये पहले भी किया जाए और इसी बीच में हमें और 3 सबमरीन्स का जो ऑर्डर है वो देखने को मिल जाए। और साथ ही साथ ऐसा भी हो सकता है कि 2025-26 तक हम यहाँ पे जो 3rd एयरक्राफ्ट कैरियर है उस पर भी काम करना शुरू कर दें। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे जो नेक्स्ट अपडेट है वो यहाँ पे निकल के आ रही है तेजस को लेके। आप सभी लोगों को पता होगा तेजस में इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम्स या फिर इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर पॉड्स इंटीग्रेटेड नहीं थे, लेकिन कल यहाँ पे एचएएल की तरफ से कुछ पोस्ट किए गए थे जिसको सडनली कुछ मिनट्स के बाद यहाँ पे डिलीट कर दिया गया था। डेफिनेटली ये जो पोस्ट है ये नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरा थे और इसको हटाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था। यहाँ पे हो सकता है कि तेजस में इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जो पॉड्स हैं वो या तो लग चुके हैं या फिर उनकी जो उन्हें इंटीग्रेट करके जो टेस्टिंग है वो यहाँ पे की जा रही हो। तो तेजस में इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर पॉड के लगने का मतलब ये है, जैसे कि आप सभी लोगों को पता होगा कि तेजस को कुछ समय पहले ही यहाँ पे एलओसी के बॉर्डर के पास डिप्लॉय किया गया था, जहाँ पे Su-30M का उसको कॉम्प्लीमेंट कर रहे थे इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर को लेके। यानी कि कोई भी गाइडेड मिसाइल्स अगर आती हैं तेजस की तरफ तो तेजस अब उसे ट्रैक कर सकता है। अगर यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर पॉड लगाए जा चुके हैं या फिर लगाए जा रहे हैं तो डेफिनेटली तेजस मार्क 1 में भी ये सिस्टम्स लगेंगे और तेजस मार्क 1 में भी ये सारे सिस्टम्स लग रहे हैं या फिर लगाए जा चुके हैं। इसका मतलब ये है कि कोई भी गाइडेड मिसाइल, यानी कि अगर कोई एयरक्राफ्ट तेजस की तरफ मिसाइल को गाइड कर रहा हो तो यहाँ पे जो तेजस के इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर पॉड्स होंगे वो उसी जो फ्रीक्वेंसी उसको मिमिक करके जो मिसाइल है, यानी कि जो मिसाइल दूर से चली आ रही है उसको यहाँ पे इजीली भटका सकते हैं या फिर उसको बीच में ही रोक सकते हैं। इसके अलावा जो कोई सैम्स हो गए, यानी कि सरफेस टू एयर मिसाइल्स हो गए, इस पर भी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जो पॉड्स हैं ये पूरी तरीके से काम कर सकते हैं। साथ ही साथ जो रेडार स्टेशंस होते हैं, यानी कि सैम्स के रेडार स्टेशंस हो गए या फिर आप कह सकते हो कोई फ्रिक्वेंसी रेडार स्टेशंस हो गए जो कि सिर्फ और सिर्फ स्कैनिंग के लिए काम आ रहे हैं, उन सभी को भी ईजिली पकड़ने में सक्षम होने वाले हैं इस तरीके के पॉड्स। और ये सारे अगर पॉड्स लग चुके हैं तो इसका मतलब ये होता है कि तेजस को अब Su-30M के जैसे एयरक्राफ्ट की, यानी कि कॉम्प्लीमेंट करने के लिए कोई भी एयरक्राफ्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तेजस एक कंप्लीट प्लेटफॉर्म बन चुका है। डेफिनेटली यहाँ पे एयर टू एयर मिसाइल की अभी भी ज़रूरत है, जिसकी जो सॉफ्टवेयर अपग्रेडेशन है वो भी की जा रही है, यानी कि अस्त्र मार्क 1 के लिए जो सॉफ्टवेयर अपग्रेडेशन है वो भी की जा रही है। अभी यहाँ पे हो सकता है कि डर्बी का जो एक्सटेंडेड रेंज है वो यहाँ पे लगाया जा चुका हो, क्योंकि डर्बी जो मिसाइल है और डर्बी जो एक्सटेंडेड रेंज की मिसाइल है वो दोनों ऑलमोस्ट सिमिलर है साइज़ में। तो इस तरीके की मिसाइल्स को लगाने में कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं आती। जब इंडियन एयरफोर्स चाहेगी तब ऐसे मिसाइल्स को इंटीग्रेट किया जा सकता है। और साथ ही साथ बात करें कि इस तरीके के मिसाइल्स के, यानी कि अस्त्र मिसाइल के बारे में, तो ये जो अस्त्र मिसाइल है ये बहुत ही जल्द इंटीग्रेट की जाएगी। यहाँ पे अभी सॉफ्टवेयर में जो अपग्रेडेशन है वो यहाँ पे किया जा रहा है तेजस में, यानी कि सॉफ्टवेयर अपग्रेड किया जाएगा तो डेफिनेटली उसके बाद ही यहाँ पे हार्डवेयर में आप मिसाइल्स को लगा सकते हो और बाद में उसके बाद जो टेस्टिंग होगी हो सकता है टेस्ट किए जाएंगे, उसके बाद इसको इंटीग्रेट भी कर दिया जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी जो खबर थी वो यहाँ पे मैंने आपको बताई कि इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जो पॉड्स हैं वो यहाँ पे लगाए जा चुके हैं, जिससे कि तेजस की जो क्षमता है, यानी कि तेजस के इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर करने की जो क्षमता है वो कहीं ज़्यादा बढ़ चुकी है। यहाँ पे मैं एक बार दोबारा से इस चीज़ को बता दूँ, ये जो चीज़ें हैं ये पब्लिक डोमेन में अभी भी अवेलेबल नहीं है और इस चीज़ की जो पुष्टि है वो हम खुद भी नहीं करते। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। जय हिंद।